सभी मेडिसिन में से 20-20 ml मेडिसिन लेकर उस 100 ml की खाली बॉटल में डालना है और ऊपर से ड्रॉपर लगा दें और इसको अच्छे से शेक कर लें और अपने पास रख लें। जब भी घर में किसी को खांसी हो या फिर आपको खांसी हो तो इसमें से आपको मेडिसिन लेनी है। अगर बच्चों को देना है, अगर 10 साल से छोटे बच्चे हैं तो आप उनको 10 ड्रॉप्स दे सकते हैं। 1/4 कप गुनगुने पानी में 10 ड्रॉप्स डालकर दिन में 3 बार दें, सुबह दोपहर शाम। और अगर 10 से 15 साल के बीच के बच्चे हैं तो आप उनको 15 ड्रॉप्स दें 1/4 कप गुनगुने पानी में डालकर, सुबह दोपहर शाम। और अगर अडल्ट्स को लेना है और बुजुर्गों को लेना है तो आप 15 से 20 बूंदें 1/4 कप गुनगुने पानी में डालकर लें, सुबह दोपहर शाम। इन मेडिसिन से आपकी खांसी बहुत जल्दी ठीक